वैक्यूम लीक टेस्टर HMI मॉडल विद प्रिंटर पैकेजिंग क्वालिटी का एक रिलायबल सोल्यूशन है, क्योंकि एक छोटा सा लीक भी प्रोडक्ट रिजेक्शन का रीजन बन सकता है। ये मशीन एक्यूरेट और फास्ट लीक डिटेक्शन के लिए डिजाइन की गई है, जिसे पाउच, ब्लिस्टर और सील्ड पैक्स की कंप्लीट लीक इंस्पेक्शन इजीली हो जाती है। इसका एडवांस्ड HMI इंटरफेस ऑपरेटर को टेस्टिंग पैरामीटर्स क्विकली सेट करने में हेल्प करता है, जबकि ट्रांसपेरेंट वैक्यूम चेंबर के थ्रू लीक टोरेंट विजिबल हो जाता है। सैंपल को चेंबर में रखकर वैक्यूम अप्लाई किया जाता है और जैसे ही प्रेशर चेंज होता है, लीक क्लियर तरीके से आइडेंटिफाई हो जाता है। बिल्ट इन प्रिंटर के साथ हर टेस्ट का प्रॉपर रिकॉर्ड मिलता है, जो क्वालिटी कंट्रोल और ऑडिट पर्पस के लिए काफी यूजफुल होता है। लबजेनिक्स का वैक्यूम लीक टेस्टर कंसिस्टेंसी, एक्यूरेसी और डॉक्यूमेंटेशन तीनों को एक साथ डिलीवर करता है।